सो वेलकम बच्चों, आप सभी कैसे हैं? इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज सब्सक्राइब करें। आज ये तीनों लोग पार्ले जी बिस्किट्स को लोड करेंगे। हाँ, इन तीनों को जेसीबी का फोन आया था। चलो चलें। हाँ, अरे ये तो पानी है। ये देखो, मैं इसके अंदर से निकल गया। आगे चलता हूँ। मैं ही सबसे पहले पहुंचूंगा। पर डम्फर तो उस रास्ते से गया है, वो तो लगता ही नहीं पहुंच पाएगा हम दोनों से पहले। चलो हम ही चलते हैं। अरे यार, मैं कौन से रास्ते पे आ गया? मुझे लगता है मैं हार ही जाऊंगा, क्योंकि इधर तो इतना गहरा पानी है ना। अरे ये देखो, मेरा रास्ता सब बहुत ही अच्छा है, मैं ही पहले पहुंचूंगा। हाँ चलो, मैं पहुंचने के लिए तैयार हूँ। अरे पानी पानी, इतना पानी है इधर। ये जेसीबी भी ना कहीं भी बुलाती रहती है। जाना तो पड़ेगा। वैसे अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलो आगे चलते हैं। पानी ही पानी। अरे ये क्या? चलो, आखिरकार मैं उस नदी से निकल के बच ही आया। चलो जल्दी चलता हूँ, नहीं तो ये दोनों मुझसे पहले पहुंच जाएंगे। अरे जेसीबी, क्या वो दोनों मेरे से पहले आए थे? कौन? ट्रैक्टर और डम्पर? नहीं नहीं, वो तो अभी तक आए ही नहीं। चलो मैं तुम पे पार्ले जी बिस्किट्स लोड कर देती हूँ। वाह, क्या वो दोनों नहीं आए? तुम भी इतने फालतू ही डर गए थे। वो तो अभी तक आए ही नहीं। मैं ही रख देती हूँ पार्ले जी बिस्किट्स। चलो, अरे ये मैं तुम पे फर्स्ट बिस्किट रख रही हूँ। हाँ हाँ, जल्दी से रखो, मुझे उन दोनों से पहले बिस्किट्स लोड करने हैं। ऐसा क्या हुआ जो तुम तीनों कंपटीशन कर रहे हो? अरे कुछ नहीं, ऐसे ही। ठीक है, मैं जल्दी से बिस्किट्स लोड कर देती हूँ तुम्हारे ऊपर, फिर देखते हैं क्या होगा। ठीक है, जल्दी। वैसे अगर मैं बोलूँ ना, तो मैं अभी पानी में गिर गया था, अभी निकल के आया हूँ। क्या क्या? तुम पानी में गिर गए थे? तुम्हें चोट तो नहीं आई? नहीं नहीं, मैं जा रहा हूँ जेसीबी, बाय। और अगर आप चाहते हैं कि डम्फर ऐसे ही बिस्किट्स लोड करें तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और नहीं चाहते तो लाइक और सब्सक्राइब करें। अरे अरे जेसीबी, मैं आ गया। क्या छोटू डम्फर और बड़ा डम्फर इधर आ चुके हैं? हाँ, नहीं नहीं नहीं, सॉरी, अभी तो छोटू डम्फर ही आया है। चलो, तुम दूसरे नंबर पे पहुंच गए, मैं तुम पे भी बिस्किट्स लोड कर देती हूँ। और हाँ, मैं तुमसे भी कह रही हूँ आराम से जाना, क्योंकि छोटू डम्फर पानी में गिर गया था, वो बड़ी मुश्किल से निकल के आया है। ठीक है जेसीबी, मैं जा रहा हूँ, तुम बिस्किट्स लोड कर दो। ठीक है जेसीबी, बाय, मिलते हैं बाद में। और अगर बड़ा डम्फर आए तो उसको बिस्किट्स लोड कर देना। ठीक है, वो तो मैं कर ही दूंगी। हाँ हाँ, चलो मैं जा रहा हूँ, बाय। इधर तो इतना पानी है कि गिरना पड़ेगा, यहाँ तो गिरने का डर बनता ही रहता है। मुझे लगता है छोटू डम्फर तो गिर ही गया होगा, पर हो सकता है वो किसी और रास्ते से गया है, क्योंकि उसने कहा था कि मैं ऐसे रास्ते से जाऊंगा कि तुमसे पहले पहुंचूंगा। अरे मैं तो गिर गया। ये क्या, मेरे सारे पार्ले जी बिस्किट्स और सब गिर चुके हैं। मैं क्या करूं? अरे ये क्या, ये तो ट्रैक्टर है, मैं तो बीच में कुछ खाने रुका था। अरे ये क्या, मैं भी गिर गया। इसे बचाने के चक्कर में तो मेरा भी लग गई मुझे बहुत भयंकर। आउच, बचाओ, कोई बचाओ। अरे ये आवाज़ें कैसी आ रही है? मुझे ये ट्रैक्टर और डंपर की आवाज़ लग रही है। चलो मैं चल के देखती हूँ क्या है। अरे चलो चलते हैं। हाँ हाँ, देखती हूँ इन दोनों को क्या है हुआ है। चलो आगे चलें। अरे ये क्या, तुम तो गिर गए। मैं तुम्हें बचाती हूँ। हाँ हाँ, मेरी बात ट्रैक्टर को भी बचाना है। सब्सक्राइब